अस्सलामुअलैकुम जनाब, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। और ऑस्ट्रेलियन पैरट आपके भाई कैसे हैं सब। ब्रीडिंग कर रहे हैं सर्दी में। आप देख सकते हैं मेरे ऑस्ट्रेलियन पैरट तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छे खेल रहे हैं। और देख सर्दी भी काफ़ी है। ये अभी मैं स्टाइल लगाने लगा हूँ, मैंने कहा चलो दोस्तों से वीडियो शेयर कर लूँ। और ये देख सकते हैं आप, मैंने 100 वाट का बल्ब लगाया हुआ है क्योंकि सर्दियों में इनकी हिफाजत ज़रूरी होती है। और ये एक चटाई मैंने मंगाई सिबल, ये भी मैं इसके ऊपर लगाऊंगा। और ये शेपर है वो भी लगाऊंगा इसके ऊपर ही। तो आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलियन पैरट माशाल्लाह मादियाँ बैठी हुई हैं अंदर डोलियों के अंदर। तो आओ हम ऑस्ट्रेलियन पैरट के अब बच्चे दिखाएं आपको। तो भाई सर्दी में ब्रीडिंग बहुत ही अच्छे तरीके से हम ले सकते हैं, आप भी ले सकते हैं। ये देख सकते हैं बाजरा, अभी अभी थोड़ी सी गर्मी आ रही है, थोड़ी थोड़ी गर्मी है तो इसका मैं निज़ाम चेंज करूँगा अभी बाजरे का भी। तो वो भी आप दोस्तों से वीडियो शेयर करूँगा मैं। ये 2 जोड़े मैंने एक साइड पे रखे हुए हैं ब्रीडिंग्स के लिए। ये नमक और कैल्शियम चूना ये तो लाजमी रखे ना इनमें। ये 2 बच्चे इसने दिए हुए अभी तक तो।